अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है साकिब खान और आप देख रहे हैं द मैजिकल माइंड्स। दोस्तों, आज की वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूं वेंटिलेटर के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि ये वेंटिलेटर क्या होता है और ये कैसे काम करता है। तो बने रहिए इस वीडियो के साथ एंड तक। अब मैं आपसे बात करता हूं वेंटिलेटर के बारे में। वेंटिलेटर का इस्तेमाल ऐसे केसों में किया जाता है जब मरीज ठीक से सांस नहीं ले पाता, सांस बिल्कुल भी कंट्रोल में नहीं होती। डॉक्टर ऑक्सीजन लगाकर सांस को कंट्रोल करने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन अगर तब भी बात नहीं बनती है तो आखिर में वेंटिलेटर का इस्तेमाल किया जाता है। जब फेफड़ों में कोई वायरस या इन्फेक्शन हो जाता है तो वो सूजने लगते हैं, कभी कभी तो उनमें पानी तक भरने लगता है। इसी वजह से फेफड़े ठीक से काम नहीं कर पाते और मरीज को सांस लेने में बहुत ज़्यादा परेशानी और तकलीफ होने लगती है। तब डॉक्टर काम में लेते हैं वेंटिलेटर मशीन को। वेंटिलेटर का काम होता है मरीज के अंदर ऑक्सीजन पहुंचाना और अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना। इस चीज़ को करने के लिए मरीज के मुंह के अंदर एक ट्यूब डाली जाती है जो मरीज के फेफड़ों को वेंटिलेटर से कनेक्ट कर देती है। इस प्रोसेस को कहा जाता है इंट्यूबेशन प्रोसेस। जी हाँ, ये इंट्यूबेशन प्रोसेस मरीज को बेहोश करने के बाद किया जाता है। अब मरीज को कितना ऑक्सीजन चाहिए ये सब उसकी कंडीशन और उसके फेफड़ों पर डिपेंड करता है। हालांकि फाइनल कॉल डॉक्टर की ही होती है। डॉक्टर बताता है कि मरीज को कितना ऑक्सीजन देना है, कब तक देना है और कितनी स्पीड से देना है। वेंटिलेटर मशीन को 3 चीज़ों की ज़रूरत होती है: ऑक्सीजन, एयर और पावर। हालांकि कुछ वेंटिलेटर मशीन्स बैटरी से भी चलती हैं, लेकिन ज़्यादातर वेंटिलेटर मशीन्स को पावर से ही इस्तेमाल किया जाता है। इनके अंदर तरह तरह की सेटिंग्स होती हैं जो डॉक्टर लैंग्वेज में अगर मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा तो शायद आपके बिल्कुल भी समझ में नहीं आएंगी, लेकिन मैं आपको मोटा मोटा थोड़ा तफसील से समझाने की कोशिश करता हूं ताकि आपके दिमाग में बात बैठे और आपको मालूम हो जाए कि वेंटिलेटर मशीन कैसे काम करती है। कुछ सेटिंग्स होती हैं वेंटिलेटर मशीन में जिनके बारे में मोटा मोटा आपको समझाता हूँ, जैसे टीवी यानी टाइडल वॉल्यूम, पीप यानी पॉजिटिव एंड एक्सपायरेटरी प्रेशर, IE यानी इंस्पिरेटरी और एक्सपायरेटरी रेशियो, RV रेसिडुअल वॉल्यूम, ERV एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, IRV इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, VC वाइटल कैपेसिटी, TLC टोटल लंग कैपेसिटी। मैंने कहा था ना समझ में नहीं आएगा। हालांकि इस तरह की लैंग्वेज को डॉक्टर बड़े आराम से समझ सकते हैं, या वो जो साइंस साइड से पढ़ रहा हो। मैं आपको मोटे मोटे तौर पे समझाता हूँ कि इन सब चीज़ों का क्या मतलब है। थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करता हूँ, लेकिन सब कुछ नहीं बताऊँगा क्योंकि वेंटिलेटर के अंदर बहुत सारी सेटिंग्स होती हैं जिसको बताना और अभी समझाना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। मैं आपको मोटे मोटे समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे कि इन चीज़ों का मतलब होता है कि मरीज़ के फेफड़ों के अंदर कितना ऑक्सीजन जा रहा है, पर मिनट कितना जा रहा है, टोटल कितना जाना चाहिए पूरे दिन के अंदर, 1 घंटे के अंदर। मरीज़ के अंदर से कार्बन डाइऑक्साइड कितनी निकल रही है पर मिनट, पर घंटे। इसके अलावा मरीज़ के ब्लड के अंदर कितना ऑक्सीजन लेवल है और कितना होना चाहिए, मशीन किस हिसाब से प्रोवाइड कर रही है। अगर ज़रूरत ज़्यादा है तो मरीज़ का फिर ऑक्सीजन बढ़ाया जाता है और अगर ज़रूरत कम है तो मरीज़ का फिर ऑक्सीजन मशीन से घटाया जाता है। ये सब कुछ, ये सारी सेटिंग्स होती हैं, ये शॉर्टकट कीज होते हैं जिनको डॉक्टर बड़े आराम से तफसील से समझ लेता है। लेकिन आम जुबान के अंदर ये वही सब चीज़ें हैं जिनका मैंने अभी आपसे जिक्र किया है। इसके अलावा भी कुछ और भी चीज़ें होती हैं, लेकिन मोटा मोटा मैंने आपको समझाने की कोशिश की है जिससे आपका दिमाग एक इत्मीनान में आ जाए कि हाँ ये सब चीज़ें वेंटिलेटर मशीन में होती हैं। और इसके साथ साथ दोस्तों, वेंटिलेटर मशीन पर एक स्क्रीन लगी हुई होती है जिसके अंदर मरीज़ की सारी कंडीशन शो होती रहती है, यानी ऑक्सीजन कितना जा रहा है और मरीज़ के अंदर जो ऑक्सीजन जा रहा है वो उसके लिए काफ़ी है या ना काफ़ी है। अगर ऑक्सीजन की ज़्यादा ज़रूरत है तो डॉक्टर को पता लग जाता है, फिर डॉक्टर बढ़ाकर उसको ज़्यादा ऑक्सीजन देना शुरू कर देते हैं मशीन के जरिए। तो ये सारी चीज़ें होती हैं वेंटिलेटर मशीन में। हालांकि आप सभी देखने वालों को मैं एक बात कहना चाहूँगा अपने इस चैनल के जरिए, हमारे हिंदुस्तान के अंदर एक बहुत बड़ी गलतफहमी फैली हुई है कि अगर कोई पेशेंट वेंटिलेटर पर चला गया तो वह मर जाएगा, वो बच के नहीं आएगा। ये बिल्कुल गलत बात है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मरीज़ की कभी कभी कंडीशन ऐसी हो जाती है कि वो खुद से सांस नहीं ले पाता, इन्फेक्शन फेफड़ों में ऐसा हो जाता है या इतना ज़्यादा कमज़ोर हो जाता है या ऐसी कंडीशन हो जाती है कि उसके फेफड़े सही से काम नहीं कर रहे होते, तो उसको मशीन के जरिए ऑक्सीजन दिलाया जाता है ताकि वो जिंदा रहे, ना कि उसे मार दिया जाए। ये बहुत बड़ी गलतफहमी है, इसको आपको अपने दिमाग से निकालना पड़ेगा। क्योंकि अगर आपने ये बेवकूफ़ी और ये गलतफहमी किसी ऐसे शख्स के साथ शेयर कर दी जिसका घर वाला कोई वेंटिलेटर पे है, तो यकीन मानिए वो शख्स जीते जी मर जाएगा अगर उसको ये बात गलतफहमी आपके दिमाग से निकल के उसके दिमाग में चली गई। तो इस बात का खास ख्याल रखिएगा दोस्तों। वेंटिलेटर मशीन सांस दिलाती है, सांस को ख़त्म नहीं करती। ज़िंदगी मौत तो ऊपर वाले के हाथ में है दोस्तों, गलतफहमी मत फैलाओ। तो मेहरबानी करके मैं आप सभी से गुजारिश करता हूँ कि इस गलतफहमी को अपने दिमाग और दिल से निकाल दीजिए कि वेंटिलेटर से लोग मर जाते हैं। ऐसा कुछ नहीं है। वेंटिलेटर आपको उल्टा सांस दिलाती है, आपकी सांसों को बचाती है, आपकी ज़िंदगी बचाती है। ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में, जैसे मैंने अभी आपको बताया। वक्त से पहले कोई आएगा नहीं और वक्त से पहले कोई जाएगा नहीं, इस बात का आप खास ख्याल रखिएगा। इस वीडियो के अंदर फिलहाल के लिए बस इतना ही। मिलूंगा फिर किसी और नई वीडियो, किसी और नए टॉपिक के साथ। ये वीडियो आपको कैसी लगी मुझे इस वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन जरूर दबाना। मिलूंगा फिर किसी और नई वीडियो में, किसी और नए टॉपिक के साथ। आप समझदार हो तो आप अपनी तरह दूसरों को भी समझदार बनाओ। फिलहाल के लिए बस इतना ही। मेरा नाम है साकिब खान, शुक्रिया।